तो ये देखो दोस्तों, अब हमने इसकी टेप रोलर खोल लिया और कोयल भी खोल लिया। तो कोयल का भी मैं दिखाऊंगा, देखो कहाँ पे परेशानी आती है जिस वजह से इसमें शॉर्ट होने की वजह से पटाखे फोड़ने लग जाती है। और जो इंजन की आवाज़ है वो यहाँ से देखो कैसे सेट होती है, वो भी मैं दिखाऊंगा कि मतलब क्या चीज़ सेट होती है। तो हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका हमारे चैनल आर के कार लाल शर्ट में भाई फिर से। तो दोस्तों ये है मारुति इक्को और ये भाई साहब हैं, इनकी है, ये दीपक भाई हैं हमारे, जो हमारे सब्सक्राइबर हैं, काफ़ी टाइम से जुड़े हुए हैं। और इनकी गाड़ी में बहुत सारी कमी है। ये आए हैं आगरा से, है ना, आगरा से आए ना। तो ये भाई साहब आए हैं आगरा से। तो पहले तो इसकी कमी दिखा देता हूँ मैं आप लोगों को गाड़ी की। एक तो इसमें आगे से आवाज़ आ रही है भयंकर, है ना, एक तो इसमें से आगे से आवाज़ है, पीछे ब्रेक में है। और इसकी जो 2-3 कमियाँ वो मैंने देखी हैं। ये देखो पूरा चैम्बर आयल का संदा पड़ा है, इधर से भी आयल से संदरी है गाड़ी पूरी नीचे से, और इस साइड से भी ऑयल से संदरी है, देखो चारों तरफ से, ये देखो। और इसमें पीछे से आवाज़ है, इसके ब्रेक में प्रॉब्लम है, और एक इसकी इंजन की आवाज़ बहुत ख़राब हो रही है। सारी चीज़ है, आगे से आवाज़ है, इंजन की आवाज़ बहुत ख़राब हो रही है। इनको किसी ने बताया कि पिस्टन की आवाज़ है, इंजन की आवाज़ भी ख़राब हो रही है ना इसकी, है ना, इंजन की आवाज़ और मिसिंग प्रॉब्लम आ रही है इसमें झटके खाने की, है ना। हाँ, मिसिंग प्रॉब्लम फटाके फोड़ने की और झटके खाने की। तो इसमें ये प्रॉब्लम भी है दोस्तों। तो चलो, काफ़ी दूर से आए हैं भाई, और काफ़ी टाइम से यानी मेरे से बात कर रहे हैं, ये दीपक भाई बोल रहे हैं आने की, तो आज आए हैं काफ़ी टाइम बाद में। तो चलो इनकी गाड़ी करते हैं, तो दिखाता हूँ। देखो एक तो इंजन की आवाज़ कैसे सेट होती है, और मिसिंग प्रॉब्लम जो आती है ना वो यानी फटाके वाले, जो एक ये भी रीज़न होता है, एक रीज़न तो होता है वहाँ पर, एक रीज़न होता है यहाँ पर। तो चलो दोनों सॉल्यूशन करते हैं, और इनके ब्रेक वगैरह सब एक नंबर बना के देंगे। तो चलो करते हैं इनका काम, शुरू करते हैं। तो ये देखो दोस्तों, गाड़ी का हमने सबसे पहले व्हील खोला है। तो ड्रम भी इनका डाउन है, ये देखो दारी आ रही है ड्रम पे, ऊंचा नीचे हो रहा है फेस, और लेदर बिल्कुल ख़त्म है। ये देखो, ये देखो बिल्कुल पतले यानी हो चुके हैं, लेदर बिल्कुल डलेंगे, लेदर बिल्कुल ख़त्म है, ये डलेंगे, और ड्रम पे कट लगेगा। तो चलो दोनों ही काम करते हैं, खोल लेते हैं इनके लेदर। और ये देखो पीछे से क्रोन में भी आयल फेंक रही है, चारों तरफ से आयल से संदी हुई है गाड़ी, और आगे से बहुत भयंकर आवाज़ है। तो चलो ये सारा काम करते हैं। भाई साहब इतनी दूर से आए हैं, तो एक एक बारीक से बारीक चीज़ें चेक करके देंगे भाई को। तो चलो करते हैं, और आप लोगों को दिखाते हैं पूरा प्रोसेस। तो ये देखो दोस्तों, लेदर डाल दिए हैं, और KBX की लेदर डाल रहे हैं, और KBX की ही इसमें कील किट डाल रहे हैं। मतलब जो ये कील आती है ना, इसको लॉक रखती है, मैं दिखा देता हूँ। यानी जो इसमें ओरिजिनल है ना, देखो KBX कंपनी की ये कील किट डाल रहे हैं, मतलब जो भी डाल रहे हैं वो इसका सेट डाल रहे हैं, मतलब जो कंपनी का इसमें लगा हुआ है ना वही। तो चलो करते हैं इनको फिट, तो दिखाते हैं आपको। तो ये देखो दोस्तों, दोनों ड्रमों पे कट लगवा दिया, बढ़िया फेस करवा दिया, और लेदर डर रहा है, फिट कर देते हैं इनको और कंप्लीट कर देते हैं। ये भाई लेदर की सेटिंग कर रहा है, फेस का आगे का करता है। तो चलो ये तो कर देते हैं, ये तो हो गया कंप्लीट पीछे का। अब आगे से देखते हैं दोस्तों। अब आगे जैक लगा लिया है, पीछे से कंप्लीट है गाड़ी। अब आगे का व्हील देखने दो, इसका देखो इसमें चाल है, मतलब इसका आर्म ख़त्म है, ये देखो आर्म चेंज होएगा तो खोलने देते हैं। तो दोस्तों ये आगे का टायर खोल रहा है। अब देखो ये टायर खोलने पे एक चीज़ दिखा देता हूँ मैं, ये देखो इसमें डेबरियाँ उल्टी लगा रखी हैं। तो दोस्तों एक चीज़ मैं आपको बता दूँ, ये डेबरियाँ कभी भी उल्टी नहीं लगवानी है। ये जो इसमें आता है ना फिनिशिंग, यानी ये टेपर आता है, ये मुँह, ये टेपर इसीलिए आता है क्योंकि इसका जो बैलेंस होता है ना वो बैलेंसिंग आउट हो जाता है। अगर ये अपन ऐसे लगाएं उल्टी सी, अब देखो इसमें ऊपर गेप है ना, इसका मतलब है टायर का पूरा बैलेंस आउट है। अब ये गाड़ी 80 की स्पीड में वाइब्रेट करेगी, गाड़ी यहाँ यूँ वाइब्रेट करेगी। तो ये कमियाँ होती हैं, जो ये देखो ये हो जाती, कई बार गलत तरीके से फिट कर देने पर आ जाती। तो ये देखो इसमें उल्टी डेबरी फिट है, तो इसीलिए इसका बैलेंस आउट है, और ये वाइब्रेट करती है गाड़ी, वाइब्रेट करती है ना गाड़ी स्पीड में, पूरा आउट पड़ा है ये देखो। चलो खोलते हैं, इसे करते हैं दोस्तों। ये देखो इसका पूरा ऑयल में संदरा है, पीछे का हिस्सा है देखो। तो चलो इसको भी करते हैं ठीक, यानी हर एक चीज़ छोटी से छोटी जितनी भी है ना सब ठीक करेंगे इनकी। ये पूरा ऑयल में संदरा है, ये कभी खुलवाया तो जो अच्छे से फिट नहीं हो पाया, इसलिए ऑयल आ रहा है इसमें बहुत ज़्यादा। नीचे देखो ऑयल में संदा पड़ा है। तो चलो ये भी खोलता हूँ मैं, और फिर करता हूँ इसे भी ठीक, दिखाता हूँ देखो ऑयल कहाँ से आ रहा है। तो ये देखो दोस्तों, इसका जो ये आराम है ना, ये बिल्कुल ख़त्म है, ये देखो, ये देखो ये बिल्कुल ख़त्म है आराम। ये देखो अटक भी रहा है, और ये कई जगहों पे बहुत लूज है इसमें, ये भी चाल भी है, पूरा ख़त्म हो चुका है आराम।
तो इसकी पीछे की कुछ देखो उसमें भी काफ़ी गैप हो चुका है। तो एकदम इसका आराम डाल रहा है। और जो पीछे का ऑयल है ना वो देखो ये प्लेट को अच्छे से प्रॉपर फिटिंग नहीं किया, इस वजह से बहुत ज़्यादा ऑयल फेंक रही है प्लेट, इसलिए इंजन ऑयल में सध रहा है। इसलिए बोलता हूँ कभी भी ऑयल अगर कहीं पर भी लीकेज नहीं दिखे तो तुरंत रिप्लेस कराओ, क्योंकि ऑयल लीकेज होने से मिट्टी चेटती है और मिट्टी चेटने की वजह से ओवर हीट होता है इंजन। तो चलो ये भी कर देते हैं हम, इसको अच्छे से प्रॉपर फिट कर देते हैं ताकि इसमें से ऑयल लीक बंद हो जाए। तो ये देखो हमने खोल लिया है इसका। ये छोटी छोटी चीज़ें होती हैं दोस्तों, ये देखो ये सामने से ये देखो, ये छोटी छोटी चीज़ें होती हैं जो इंजन को खा जाती हैं, इसीलिए इनको तुरंत करवाना चाहिए। तो चलो इनका एक एक छोटी से छोटी चीज़ दूर कर रहे हैं हम भाई साहब की, काफ़ी दूर से आए हैं भाई आगरा से। तो चलो करते हैं कंप्लीट, फिर दिखाते हैं। तो ये देखो दोस्तों आरम नया डाल दिया बढ़िया। अभी उधर का भी चेक करेंगे, आरम डल गया, और चीज़ें कोई ख़राब थी नहीं इसमें। और कैलिपर पिन है जिनमें ग्रीस होएगा वो भी कर देंगे। और ये देखो प्लेट भी लगा दी बढ़िया अच्छे से, ये देखो अब इसमें कोई भी ऑयल लीक नहीं होएगा बिल्कुल भी, यानी अच्छे से ट्यूब वगैरह करके प्रॉपर कर दिया मतलब काम। तो चलो करते हैं। उस साइड का भी ऑयल लीक हो रहा है, देखो चेम्बर पूरा संदा पड़ा है और पूरा इंजन ऊपर से संदा पड़ा है, वो भी ठीक करते हैं। और इसके इंजन की और एक मिसिंग प्रॉब्लम वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ, वो भी ठीक करूँगा। तो चलो पहले ये कंप्लीट कर देते हैं दोस्तों। अब इस गाड़ी की जो प्रॉब्लम सोल्व कर रहे हैं वो हम करेंगे मिसिंग प्रॉब्लम, यानी मिसिंग और इसकी इंजन की आवाज़, और यानी जो फटाके फोड़ती है ना गाड़ी, यानी फटाके वगैरह फोड़ती है ना, तो उनके लिए इनकी कोयलों को भी चेक करेंगे और इसका गैस का ये भी चेक करेंगे सिस्टम, मतलब किस चीज़ वजह से फटाके फोड़ रही। वैसे तो कोयल की वजह से है, मैं बता दूं फटाके फोड़ने की प्रॉब्लम इस गाड़ी में। देखो रीजन कोयल भी होता है और वहाँ से भी होती है, अगर वो कोई पाइप फट जाए वहाँ से ये लीक हो जाए तो भी फटाके फोड़ती है गाड़ी। बाकी इसमें कोयल की लग रही तो ये खोल लेते हैं, और इसकी इंजन की आवाज़ भी ख़राब वो भी बढ़ाएंगे। तो चलो करते हैं। तो ये देखो दोस्तों अब हमने इसकी टेप ड्राइवर खोल लिया और कोयल भी खोल लिया। तो कोयल का भी मैं दिखाऊंगा, देखो कहाँ पे परेशानी आती है जिस वजह से इसमें शॉर्ट होने की वजह से फटाके फोड़ने लग जाती है। और जो इंजन की आवाज़ है वो यहाँ से देखो कैसे सेट होती है, वो भी मैं दिखाऊंगा कि मतलब क्या चीज़ सेट होती है। मतलब ये टेपिड सेट होते हैं, देखो मेन तो ये अब जब ज़्यादा यूज हो जाए तो इंजन की आवाज़ तेज़ बढ़ जाती है, तो इन्हें बराबर सेट करना पड़ता है। तो मैं चेक कर लेता हूँ कौन कौन से ख़राब है वो सेट कर देता हूँ। देखो ये चीज़ होती है, तो चलो मैं करता हूँ पहले सेट फिर दिखाता हूँ। तो दोस्तों इस गाड़ी के हमने टेपिड मिला दिए हैं, और ये देखो ये रहा गेज। एक बार और आपको और दिखा देता हूँ मैं इसका जो मैंने मिलाया है। गेज तो मैंने बताए रखा, मैं आपको 0.8 mm पे रखता हूँ। तो ये देखो ये इसका एक तो ये रहा, एक में देखो ये रही गेज बिल्कुल फ्री, और एक इसमें देखो ये देखो गेज बिल्कुल फ्री। तो इसके सारे टेपिड सेट कर दिए हमने। ये भाई साहब यहीं हैं जिनकी गाड़ी है भाई, इनके सामने मिलाए हैं। तो टेपिड का काम फ्री हो गया। अब आपको मिसिंग का दिखा देता हूँ। जो मिसिंग की होती है ना, जो आपके कोयलें चेंज कर दी जाती है कि भैया कोयल ख़राब है तो ये वाली कोयल डलेगी, जब ये फटाखा फोड़ना बंद होगी मिसिंग ख़त्म होगी। तो उसका रीज़न भी दिखा देता हूँ, वो कोयलों की सर्विस कैसे होती है वो भी मैं दिखा देता हूँ। तो चलो कोयल को ले जाता हूँ। ठीक है चलो। हाँ तो दोस्तों देखो ये कोयल होती है, इसको यूँ घुमा के इसमें से निकाल लो। अब देखो आपको मिसिंग होने का रीज़न बताऊँ। सबसे पहला तो देखो ये सबसे पहले तो ये स्प्रिंग देखो आप, ये स्प्रिंग पे देखो कार्बन आ चुका है यहाँ पर। ये खुद कस्टमर है जो वीडियो बना रहे हैं, ये देखो यानी इसमें जंग आ चुका है। और इसमें अंदर भी मैं आपको दिखा देता हूँ, थोड़ा जूम करके देखो, एक सेकंड थोड़ा क्लोज से दिखा देता हूँ। देखो ये देखो इसमें देखो वाइट कार्बन आ चुका है पूरे में, ये देखो। और ये स्प्रिंग पर भी देखो आप जंग आ रहे हैं, ये देखो ये कार्बन आने की वजह से ये क्या प्रॉपर करंट की सप्लाई को नहीं दे पाती। ये देखो ये वाइट कार्बन देखो पूरा, इसमें देखो वाइट कार्बन आ चुका है। और ये भाई कस्टमर यहीं बैठे, इनके सामने ही कर रहा हूँ सब चीज़ें, वीडियो भी इनके सामने बता रहा हूँ। तो इस तरीके से देखो इसका पाइप हटाना पड़ता है। तो मैं एक और बार दिखा देता हूँ हटाने का। देखो कोई बनाना, देखो ये इसको यानी यूँ पकड़ के यूँ घुमा कर बस यूँ ऊपर करके यूँ खींच लेना आपको। देखो इसमें भी कार्बन है, इनके अंदर कार्बन आने की वजह से देखो स्प्रिंग को भी निकाल लो, फिर यूँ करके निकल जाती है, कोई दिक्कत नहीं है। और कोई सी में लग जाएगी, ऐसा नहीं है कि वो उसकी वो उसमें लगेगी। ये इनका ये अपन को कार्बन छुड़ाना है। तो ये छुड़ाने का तरीका क्या है, देखो या तो आपको सैंड पेपर ले लो या फिर ऐसे कोई पत्थर पर, जैसे मैंने रगड़ा देखो साफ हो गया कार्बन, ये देखो क्लीन हो गया इस तरीके। अब इसका छुड़ाना है, जो कोई तार से अपन को इसको अच्छे से क्लीन करना है। तो चलो मैं क्लीन कर लेता हूँ फिर आपको दिखाता हूँ। देखो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है दोस्तों, इनकी वजह से आपके कोयलें नहीं डाल दी जाती हैं। सिर्फ ये कार्बन आता है और कोयल काम छोड़ देती है और आपको कोयल डाल दी जाती है, जबकि ये सिर्फ कार्बन साफ करने से भी काम होता है। तो चलो मैं कर लेता हूँ साफ, फिर दिखाता हूँ आपको। 1 2
तो दोस्तों ये देखो अब लगाने का जो तरीका है, देखो इसको अच्छे से मैंने पेट्रोल से भी साफ किया है और इसके कार्बन वगैरह बिल्कुल क्लीन कर दिया। देखो अंदर से भी बिल्कुल जग कर दिया। अब लगाने का तरीका देखो इतना ईजी है। ये स्प्रिंग को यूँ इसमें डालो और फिर इसमें यहाँ पर यूँ लेके और यूँ घुमाकर इसे दबा दो बस। ये देखो ये हो गई कोयल तैयार। और यही प्रोसेस दूसरी में, ये देखो ये इसमें अंदर घुसाई, ये इसमें यूँ ली और यूँ घुमाकर दाब दी। ये कोयल तैयार है। अभी इन्हें दोबारा फिट कर दो। अब जो मिसिंग प्रॉब्लम वो भी खत्म और जो क्या बोलते हैं फटाके की प्रॉब्लम वो भी खत्म और माइलेज वगैरह सब एक नंबर हो जाएगा। तो चलो अभी इन्हें फिट कर देते हैं, फिर आपको दिखाते हैं स्टार्ट करके आवाज़। तो दोस्तों पूरी कोयल कस दी है, टेपिट वगैरह कवर कस दिया है, सारा कंप्लीट कर दिया है। अब स्टार्ट करते हैं। हाँ दीपक भाई स्टार्ट करो सर जी, खुद कस्टमर खुद स्टार्ट करेंगे। अब आवाज़ देखो इंजन की दोस्तों, पहले में और अब में। पहले खड़ी गाड़ी में चट चट कर रही थी ना, अब बिल्कुल भी नहीं है। यानी आवाज़ ये देखो, मैं इंजन पास ले जाता हूँ, इंजन स्टार्ट है, एक कस्टमर खुद यहाँ खड़े हैं। पहले में और अब में कितना फ़र्क आएगा, बिल्कुल नई की तरह। बहुत फर्क बिल्कुल है ना, बिल्कुल नहीं। ये देखो दोस्तों इतना फ़र्क आता है इन जरा से टेपिटो से। यानी जो आ रही थी चट चट वो आवाज़ स्लो में, वो आवाज़ ही ख़त्म होगी, बिल्कुल जीरो हो गई। अब कोई पास खड़ा हो तो उसको पता भी नहीं चला गाड़ी स्टार्ट है, इतनी साइलेंट हो गई। तो ये होता है, यानी ये छोटी छोटी चीज़ें होती हैं लेकिन आप लोगों को पता नहीं होती, लेकिन ये छोटी चीज़ों से बहुत बड़े बड़े काम हो जाते हैं दोस्तों। इसलिए आप पहले छोटा प्रोसेस चेक कराया करो, जब भी कुछ कराओ तो छोटा प्रोसेस कराया करो चेक, काफ़ी फ़ायदा होता है इन चीज़ों से। तो चलो अब गाड़ी को करते हैं बंद। एक नंबर आवाज़ बन गई, यानी बिल्कुल साइलेंट। अब इसको चला के देखेंगे थोड़ा, पहले इसमें और छोटे मोटे काम है वो भी कर देता हूँ। कर दो बंद दीपक भाई, आवाज़ बढ़िया बिल्कुल एक नंबर। चलो करते हैं अब इसे और चीज़ें चेक करते हैं। अभी उधर का ऑयल लीक है वो भी बंद करते हैं। तो दोस्तों देखो इस साइड से जो ऑयल लीक हो रहा था ना, पूरा चैम्बर देखो ऑयल गेज मैंने इसका निकाल दिया है, तो मैं दिखा देता हूँ आपको। देखो कौन सा लीक, ये देखो पूरा चैम्बर ऑयल से संधा हुआ है ना। अब इस पोजीशन में आपको कुछ भी बताया दिया जाएगा कि भैया चैम्बर खुलेगा ये खुलेगा, लेकिन देखो रियलिटी जो मैं बता देता हूँ इस गाड़ी में क्या हो रही है। इस गाड़ी में क्या है, देखो ये ऑयल गेज है ना, ये लीक हो रहा है। अब ये लीक क्यों हो रहा है, देखो इसकी रबर रिंग देखो आप, इसकी ये रबर रिंग कोई ने फिट करते टाइम अच्छे से बैठा ही नहीं, तो ये ख़राब हो गई, इस वजह से यहाँ से ऑयल लीक होने लग गया। ये देखो, तो चलो इसमें दूसरी रबर रिंग लगाते हैं और फिर इसे फिट करते हैं अच्छे से। इंजन बिल्कुल भी संधा नहीं होना चाहिए ऑयल से, ये चीज़ हमेशा ध्यान रखो। अब ये देखो थोड़ा बहुत, यानी दोनों तरफ से इसमें ऑयल लीक था, तो हम दोनों तरफ का ऑयल भी लीक बंद कर रहे हैं ताकि इंजन हमेशा सूखा रहे। अगर गीला रहेगा तो ऐसे मिट्टी चेटेगी तो ओवर हीट होएगा इंजन, तो इसलिए हमेशा इंजन सूखा रहना चाहिए। तो चलो इसे ठीक करते हैं। दोस्तों गाड़ी कंप्लीट है और इसका देखो हमने गेयर ऑयल भी किया है, जो कस्टमर यहीं मौजूद है पर वीडियो नहीं बना पाया। गेयर ऑयल भी किया है ना भाई, तो गेयर ऑयल भी किया है लेकिन वीडियो नहीं बना पाया गेयर ऑयल की। गेयर ऑयल किलोन ऑयल सब कर दिया है। तो चलो अब टेस्ट ड्राइव लेने की बात है, तो चलो टेस्ट ड्राइव लेने जाएंगे अभी थोड़ी देर में। तो दिखाता हूँ, कस्टमर का रिव्यू देता हूँ, कस्टमर को कैसा लगा काम। तो गाड़ी तैयार है दोस्तों, अब सर जी खुद ट्राई लेके देखें दीपक भाई, और ये भाई भी इनके साथ आए हुए हैं आगरा से ही। तो चलो अभी हाईवे पे ले लेते हैं, फिर इनको चला के दिखाते हैं मैं गाड़ी क्या परफॉर्मेंस है। उठा के देखो, पहले उठ नहीं रही थी ना हल्की सी रेस में, उठा के देखो बढ़िया तरीके से, पिकअप वगैरह सब देखो। पहले हल्की रेस में उठी नहीं रही थी है ना। हाँ, अरे अब तो ये तो गड्ढा है आपके। ढंग से उठाओ, थोड़े रेस भी दो, बिल्कुल रेस छोड़ना ही मत। चलो अब दूसरे गियर में आपको हल्की रेस पे चला के देखो, देखो बिल्कुल ही, पहले तो चल ही नहीं थी है ना। पहले नहीं चल रही थी भाई, अब सही है ना, पहले तो झटके ले रही थी, अब सही चल रही है ना बिल्कुल मक्खन एकदम। तो ये जो हुआ है ना, ये दोस्तों ये वो कोयल की सर्विस से हुआ है ये काम। ये मक्खन चल रही है ना, ये वो कोयल की सर्विस से हुआ है ये काम। तो चलो और चलते हैं आगे, टेस्ट चलान देख के देखने देते हैं बाइक को। तो दोस्तों ये देखो अब हम हाईवे पे आ गए हैं, सर जी चला रहे हैं। अब पहले और केबिन में अब आवाज़ में कितना फ़र्क है इंजन में भाई, पूरा फर्क है। मतलब पहले कितना ज़्यादा आवाज़ थी इंजन में, पहले तो बहुत ज़्यादा चुक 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 जाने क्या क्या आवाज़ आती थी, अब तो बिल्कुल साइलेंट, जैसा लग रहा है नई गाड़ी चला रहा हूँ। तो देखो दोस्तों ये छोटी सी सेटिंग से होता है, मतलब यानी जो टेपिटो क्या ना लूज होने की वजह से, क्योंकि देखो सीएनजी पे जो गाड़ी चलती है ना, उसके वाल धीरे धीरे कट के उसकी सीटें यानी लूज हो जाती हैं या फिर वाल टाइट हो जाते हैं, जिससे इंजन को पावर पूरा, यानी जो कंबेंसर चैम्बर है ना उसमें ऑक्सीजन की, एयर की
या फिर कोई ना कोई स्टॉक पावर की सप्लाई प्रॉपर नहीं होने की वजह से गाड़ी में प्रॉब्लम आती हैं। तो देखो टेपिड सेट कराना इसलिए ज़रूरी होता है। अब देखो इसका केबिन तक में आवाज़ इतनी साइलेंट हो गई काफ़ी, यानी गाड़ी की। ये देखो सर जी खुद चला रहे हैं। हाँ जी दीपक भाई, कैसा लग रहा है अब गाड़ी? ये जबरदस्त मजा आ रहा है। आगरा से यहाँ तक आने में फायदा हुआ है नहीं हुआ? भाई 200 किलोमीटर चल के तो आया, हाँ। पर फायदा हो गया मुझे, मजे आ गए, है ना? हाँ बिल्कुल सही चल रही भैया? बिल्कुल बहुत। जैसे कि मैंने देखा था उधर से आ रहा था मैं, तो पहले गियर में जाने के बाद दूसरा गियर डालते तो गाड़ी हलती थी। और इस टाइम दूसरे गियर पे चलाई थी ना, गाड़ी एकदम सॉलिड चल रही है। कहने का मतलब कि गाड़ी की कंडीशन भी अच्छी लग रही है कि नई जैसी गाड़ी चलाते हैं ना उसी हिसाब से। चलो वैसे इतना कहना चाहूँगा मैं बस है, गाड़ी कहने का मतलब ठीक चल रही है, बढ़िया अपनी है। यानी तो आगरा से यहाँ तक आने में समय तो लगा काफ़ी ज़्यादा, पर आने में अच्छा भी लगा गाड़ी की कंडीशन देख के मैं चलाने में। तो चलो दीपक भाई, यानी बढ़िया हो गया आपका? बिल्कुल आना वसूल हो गया मेरा, यार भाई के साथ आया और बिल्कुल संतुष्ट होके जा रहा हूँ। चलो चलो चलते हैं। तो चलो दोस्तों चलते हैं शॉप पर। दीपक भाई को रवाना भी करेंगे, शाम होती जा रही है, इनको आगरा पहुँचना है। जी जी जी। तो चलो चलते हैं। तो दोस्तों सर जी जा रहे हैं, दीपक भाई हमारे अभी आगरा जाएंगे, काफ़ी टाइम हो गया। हाँ तो दीपक भाई चलो, है ना? मिलते हैं फिर। ओके बिल्कुल बिल्कुल सर, ज़रूर आओ। ओके ओके। तो हमारे सब्सक्राइबर हैं, चल दिए हैं। ओके, तो काफ़ी खुश हो गए हैं भाई साहब, काफ़ी बढ़िया लगा इनको भी। तो चलो अब इनको भी रवाना कर देते हैं। और अब हम देख चलूँ। तो दोस्तों जैसे कि आपने देखा, मतलब ये जो गाड़ी है ना, ये आई थी आगरा से। तो हमने इसका क्या है कि पूरी चेक किया, मतलब जो जो सामान खत्म था ना वो सारा सामान हमने डाला है। और इनका नाम दीपक है और ये कंटिन्यू कमेंट भी करते रहते हैं, आप चेक कर सकते हो, हमारे यानी कि सब्सक्राइबर हैं, ये हमारे कमेंट करते रहते हैं। तो वो भी काफ़ी खुश हो गए, उनको भी काफ़ी बढ़िया लगा, मतलब काम उन्होंने देखा, चला के देखी और इंजन की आवाज़ सुनी। तो देखो छोटी छोटी चीज़ें होती हैं। अब ये वहाँ से चले थे ना, तब ये सोचे तो कोई मोटा काम निकलेगा, मतलब बड़ा होएगा इसमें कुछ, जब जाकर इंजन की आवाज़ बनेगी और गाड़ी में पिकअप आएगा। लेकिन बड़ा कुछ नहीं था इसमें, सब कुछ छोटे छोटे काम थे। मतलब यानी जैसे कोयल होगी, स्पार्क की यानी कार्बन आ जाना, इसलिए इसमें मिसिंग थी। और इंजन की आवाज़, इसमें टेपिड बहुत ज़्यादा न्यूज़ थे, इसलिए इंजन की आवाज़ बहुत तेज़ हो रही थी। तो ये छोटी छोटी चीज़ें निकली हैं और दीपक भाई काफ़ी खुश होकर गए हैं, दोबारा आने की बोले हैं। और एक चीज़ और दिखा देता हूँ, देखो दीपक भाई, ये देखो आगरा से हमारे लिए वहाँ का फेमस पूरे स्टाफ के लिए मतलब पेठा लेके आए हैं, मतलब पूरे स्टाफ के लिए लेके आए थे, ये मैं बताना भूल गया था। तो थैंक यू दीपक भाई आपके लिए। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, जैसी कोई ना कोई बेहतरीन मैकेनिकल नॉलेज होगी जो पब्लिक प्रॉफिट की होगी। सो थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग वीडियो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।